राम राम भाई सारा ने। आप ही पूछ गए हाँ खेत में देखने आ गए थे आज। ये अपना गेहूँ ही, गेहूँ बहुत बढ़िया हो रहे हैं भाई। खेत में आ गए थे, ये मूड़ी लिया है, गेहूँ बाल आने वाली हूँ भाई, पोटी मारे ही। और यह शीर्षम है, बहुत बढ़िया फसल खड़ी है भाई। ठीक है भाई सारा राम राम।